بسم الله الرحمن الرحيم. تلخيص دروس القرآن مطالب الفرقان سورة البقرة آيت نمبر 51. تفسير القرآن بالقرآن از علامہ غلام احمد پرویز صاحب. اخذ و تلخیص محمد اکبر دکشت بھاردواج. نظر ثانی ڈاکٹر انعام الحق ایم فل پی ایچ ڈی اسلامک اسٹڈیز. سورۃ البقرہ آیت نمبر 51. وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. اور اس واقعہ کو بھی یاد کرو جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو 40 شبانہ روز کی قرارداد پر بلایا اور تم نے اس کی غیر موجودگی میں بچھڑے کو اپنا معبود بنا لیا اور تم نے خدا کے حکم کے خلاف سرکشی کی تھی. العجل گائے کا بچھڑا. آیت نمبر 52. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. لیکن پھر بھی ہم نے درگزر کیا اور تمہاری اس غلط روش کے مضر اثرات کو مٹا دیا تاکہ آئندہ تم قوانین خداوندی کے مطابق زندگی بسر کر کے اپنی صلاحیتوں کی پوری پوری نشو نما کر لو. عفو مٹا دینا، محو کر دینا، یہ لفظ کسی نقصان کی تلافی کے لیے بھی آتا ہے. شکر بھر جانے کا انداز ظاہر کرنا یا نمودار ہو جانا. صحیح مشکور ایسی کوشش جو بھرپور نتائج پیدا کرے. انسان کی مضمر صلاحیتوں کا ابھر کر سامنے آ جانا یہ صلاحیتوں کا شکر یعنی ابھرنا ہے. لہذا اعمال صالحہ خدا کی نعمتوں کے شکر کا موجب بنتے ہیں، یعنی اعمال صالحہ کے نتیجہ میں نعمتیں ملتی ہیں. خدا کی نعمتوں کو انسانی بہبود کے لیے کھلا رکھنا ان نعمتوں کا شکر ہے. اس کے مقابل لفظ کفر ہے جس کے معنی چھپانا، ڈھانپنا، دبا دینا ہے. وَشْكُرُونِ وَلَا تَكْفُرُونَ سورۃ 2 آیت 152. تم خدا کی عطا کردہ نعمتوں کو ہمیشہ بے نقاب رکھو تاکہ دوسرے انسان بھی ان سے فائدہ اٹھا سکیں. انہیں چھپا کر اور دبا کر نہ رکھو. شاکر کا لفظ اس شخص کے لیے بولا جائے گا جس کی کوششیں بھرپور نتائج کی حامل ہو جائیں. آیت نمبر 53. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. اور یاد کرو جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو الکتاب دی جو حق و باطل کو نکھار کر الگ الگ کر دینے والی تھی. یہ اس لیے دی تاکہ تم اس کی روشنی میں اپنی منزل مقصود تک راہنمائی حاصل کر سکو. الکتاب ضابطۂ خداوندی کو کہتے ہیں. فرقان بنیادی معنی ہے سر کی مانگ، جس سے دونوں طرف کے بال ایک دوسرے سے الگ ہو جائیں، ایک بال بھی ایک طرف کا دوسری طرف نہ رہے. لہذا الفرقان ایسے ضابطۂ حیات کو کہتے ہیں جس سے حق و باطل، جائز اور ناجائز، غلط اور صحیح اس طرح نکھر کر الگ الگ ہو جائیں کہ ان میں التباس، ابہام یا شک کی بال برابر بھی گنجائش نہ رہے. نیز الفرقان ایک پیمانے کو بھی کہتے ہیں. پیمانے سے ہر شے الگ الگ ہو کر متعین ہو جاتی ہے. پیمانے کے لیے کہا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر سورہ 97 آیت نمبر 1. قدر پیمانے کو کہتے ہیں. اب نیکی وہی نیکی ہوگی جسے الفرقان نیکی کہے اور برائی وہی برائی ہوگی جسے الفرقان برائی کہے. خود قرآن کو بھی الفرقان کہا گیا ہے. سورۃ 3 آیت نمبر 4. نبی اور رسول ایک ہی سکہ کے دو رخ ہیں، اس لیے ان کو کتاب دی گئی. جو نبی ہوتا تھا وہ رسول بھی ہوتا تھا، اور جو رسول ہوتا تھا وہ نبی بھی ہوتا تھا. نبی کی حیثیت میں خدا سے وحی وصول کرنا آ جاتا ہے، اور رسول کی حیثیت میں ایک نبی وحی کو انسانوں تک پہنچاتا ہے. لہذا ہر نبی رسول ہے اور ہر رسول نبی ہے.
हर नबी और रसूल को किताब दी जाती थी। मसलन हमने अपने रसूलों को वाज़े दलायल के साथ भेजा और उन सब के साथ किताब नाजिल की। सूरह 7 आयत नंबर 25। अल्लाह ने अम्बिया को मुबशर और मंजर बनाकर भेजा और उन सब के साथ किताब नाजिल की। सूरह 2 आयत नंबर 213। और हमने मूसा अलैहिस्सलाम को अल-किताब और अल-फुरकान अता की। सूरह 2 आयत नंबर 53। और हमने मूसा और हारून को फुरकान दी जिसमें वही इलाही की रोशनी थी और मुत्तकियों के लिए ज़ाब्ता हदायत। सूरह 21 आयत 48 नीज। सूरह 37 आयत 114-117। आयत नंबर 54। وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِندَ بَارِئِكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ। اور یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور سے لوٹا اور قوم سے کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں، تم نے بچڑے کو معبود بنا کر اپنے اپنی ذات کو نقصان پہنچایا ہے، تو مایوس نہ ہو اور اپنے اپنی ذات، نفس کی سرکشی اور تمرد کو پسند کرتے ہوئے اور جھکتے ہوئے خدا الباری کے قوانین کی طرف پلٹو۔ قوانین الہی کے سامنے اطاعت کے لیے جھکنا تمہارے خدا الباری کے نزدیک بہترین طریقہ ہے۔ جب تم نے بتائے ہوئے طریقہ پر ہماری طرف رجوع کیا تو تمہاری توبہ قبول فرمائی۔ بے شک ان قوانین میں یہ خصوصیت ہے کہ جب بھی ان کی طرف پلٹا جائے تو یہ سامان ربوبیت ساتھ لیے ہوئے اپنا رخ پلٹنے والے کی طرف پھیر لیتے ہیں۔ توبہ کا مفہوم: غلط راستے پر قدم پڑ گئے، کچھ فاصلے پر جا کر محسوس ہوا یا کسی کے بتانے سے معلوم ہوا کہ یہ راستہ میری منزل کی طرف نہیں جا رہا ہے، تو آپ اس جگہ واپس آتے ہیں جہاں سے قدم غلط پڑا تھا تاکہ سیدھا راستہ اختیار کیا جائے۔ اس واپس لوٹنے کو عربی زبان میں توبہ یا تابہ کہتے ہیں۔ سیدھے راستے پر رخ کرنے کے لیے واپس آنا ضروری ہے تاکہ وہ نقصان پورا ہو جو غلط راستے پر چلنے سے ہوا۔ اس کے بعد جب انسان صحیح راستے پر چلتا ہے تو اس کو عربی زبان میں اصلاح کہتے ہیں، کیونکہ صرف توبہ سے کچھ حاصل نہیں ہوتا، انسان صرف اس مقام پہ واپس آ جاتا ہے جہاں سے قدم غلط راستے پر پڑا تھا، تو مثبت تو کچھ حاصل نہ ہوا، یعنی آپ نے منزل کی طرف تو ایک قدم بھی نہیں لیا۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن نے توبہ و اصلاح ہمیشہ اکٹھا کہا ہے، یعنی صرف واپس ہی نہ لوٹا جائے بلکہ صحیح راستے پر چلا بھی جائے۔ یا اللہ، میری توبہ کا کوئی مفہوم نہیں ہے، جہاں آپ کو پتا چلا کہ راستہ غلط ہے تو کیا وہاں بیٹھ کر میں غلط چل گیا کی تسبیح پھیرنے سے یا رشوت سے یا سفارش سے آپ منزل پر پہنچ جائیں گے؟ قطعاً نہیں۔ ایسی حالت میں اگر آپ چکرا کر گر پڑیں اور اسی جگہ موت آ جائے تو پھر توبہ کا مقام بھی چھن گیا، کیونکہ توبہ تو اسی وقت کارآمد ہے جب آپ کے پاس صحیح راستے پر چلنے کا وقت ہو۔ توبہ کے بعد صحیح راستے پر گامزد ہونے کو قرآن نے یوں بیان کیا کہ ان الحسنات یذھبن السیئات، سورہ 11 آیت نمبر 114۔ صحیح راستے پر چلنے سے غلط راستے پر چلنے کا ازالہ ہو جاتا ہے۔ اگر آپ 4 میل غلط راستے پر چلے ہیں اور صحیح راستہ اختیار کرنے کے لیے 4 میل واپس آتے ہیں تو 8 میل تو یہ ہو گئے، پھر آپ صحیح راستہ پکڑتے ہیں اور فرض کیا 12 میل کے فاصلے پر آپ کی منزل ہے تو آپ کو کل 8 جمع 12 20 میل چلنا پڑا۔ مشقت کو کم کرنے کے لیے اور وقت پر منزل پر پہنچنے کے لیے آپ کو تیز رفتار سواری کا انتظام کرنا پڑے گا۔ دراصل الحسنات تیز رفتار سواری ہے، جتنی تیز رفتار سے آپ الحسنات پر مبنی اعمال کریں گے آپ کی مشقت کم ہو جائے گی۔
और आप मंजिल पर भी बरवक्त पहुंच जाएंगे। यह है ताबा व असलह। तौबा के साथ इला बारिकुम के अल्फाज क्यों आए हैं? खुदा अपनी सिर्फ अल बारिक के तहत तकलीफ की तरतीब नौ में हशवो जवायद यानी आवेशों को अलग करता है। लफ्ज बारी ही से लफ्ज बारिकुम है। यहूद को कुरान की तरफ आने की दावत दी जा रही है। देखना यह है कि यहूद ने क्या किया था जो उनसे ये बात कही गई है। खुदा ने अम्बिया के जरिए जो तालीम उनको दी थी उसमें उन्होंने आमेजिश कर दी थी और खारजी पैमाना यानी असल वही उनके पास नहीं रही थी जिस पर परख कर वो अपने पास मजहबी तालीम को परख सकते। जब वही में इंसानी ख्यालात की आमेजिश हो जाती है तो दीन मजहब में तब्दील हो जाता है। आमेजिशों को दूर कर दिया जाए तो मजहब दीन बन जाता है, लेकिन आमेजिशों को दूर करने के लिए एक खारजी पैमाना जरूरी है ताकि मालूम हो कि आमेजिशें दूर कर दी गई हैं। अगर खारजी पैमाना ना हो तो आमेजिशों को दूर करते करते मगरब की तरह सब कुछ फेंक दिया जाएगा। उनके पास पैमाना नहीं था। किस तरह आमेजिशों को दूर करते? दुनिया में मुसलमान ही एक्सपेक्टेशन में है कि अगर वो चाहें तो अपने मजहब से खुदा की सिर्फ अखबारी किताब या आमेजिशों को दूर करके फिर से उसे दीन में तब्दील कर सकते हैं, क्योंकि खुदा का पैमाना, खुदा की इकदार और खुदा का फुरकान अपनी असली हालत में हमारे पास मौजूद है। ये बात बनी इसराइल ही से नहीं दुनिया की हर मजहब परस्त कौम से खसूसन आज के मुसलमान से भी कही गई है कि इंसानी ख्यालात की आमेजिशों को अपने मजहब से दूर करके उसे फिर से खुदा का दीन बना लो। कुरान का हर लफ्ज आपसे फक्र और तदब्बुर का तकाजा करता है। सरसरी तौर पर नहीं गुजर जाना चाहिए। अगर यहूद अपनी मजहबी तालीम से कुरान करीम को पैमाना मानकर आमेजिशों को दूर कर लें और इन बातों का इजाफा कर लिया जाए जो कुरान कहता है तो जो कुछ सामने आएगा वो दीन खुदाबंदी ही होगा। हकीकत यह है कि यहाँ खुदा की सिर्फ अलबारी ही आना चाहिए थी। फक्तुलू अनफुसकुम का मफहूम, फक्तुलू अनफुसकुम सूरत व आयत नंबर 54 का अमूमी तर्जमा है कि तुम आपस में एक दूसरे को कत्ल करो। खुदा एक आदमी के कत्ल को सारी नौए इंसानी के कत्ल के बराबर करार देता है। फिर कत्ल गारदगरी से तफरका बनने का अंदेशा भी होता तो क्यों खुदा एक दूसरे को कत्ल करने का हुक्म देता? हमने इससे पहले भी बताया कि कत्ल व ज़बह के अल्फाज जान से मार देने के लिए इस्तेमाल नहीं होते बल्कि इसके मानी होते हैं किसी को पस्त करना, किसी के आगे इस कदर झुकना कि झुकने वाले के अंदर सरकशी का शायबा तक बाकी न रहे। अमाम रागिब अस्फहानी 502 हिजरी ने अपनी मशहूर तसनीफ अल मुफरदात की गरीब अल कुरान में लिखा है कि कतल तो फलाना के मानी जल्लल्लाहु आते हैं, यानी उसे फरमाबरदार बना लिया। कवानीन खुदाबंदी के सामने झुक जाना फक्तुलू अनफुसकुम सूरह 2 आयत 54 है, यानी अपने आप को कवानीन खुदाबंदी के ताबे ले आओ। एक मोमन को ये कत्ल कदम कदम पर करना पड़ता है। जिबे अजीम या कत्ले अजीम तो ये है कि फला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून सूरह 2 आयत 132। जिंदगी की आखिरी सांस तक कवानीन खुदाबंदी के सामने झुके रहना है। ऐ यहूद, कवानीन खुदाबंदी के सामने झुक जाना ही वो तरीक है जो आमेजियों को अलग करके तुम्हें इस दीन की तरफ ले आएगा। इन्नहु हुवत तवाब रहीम सूरह 2 आयत 54। यहाँ खुदा की सिर्फ अर्रहीम आई है, यानी अगर तुम असल दीन की तरफ लौट आए तो तलाफी माफात के साथ हम तुमको इतना देंगे जिससे तुम्हारे जिस्म और जात की नशो नमा हो जाएगी। जो ही इंसान सही मंजिल पर कदम उठाना शुरू करता है उसकी जात की नशो नमा होना शुरू हो जाती है। आयत नंबर 55। وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ اور جب تم نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ہم تمہاری کسی بات کو ماننے کے لیے تیار نہ ہوں گے جب تک ہم خدا کو بے نقاب اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لیں
तो उस वक्त तुम्हारे देखते ही देखते बिजली की एक जबरदस्त कड़क ने तुम्हें आद पहुंचा। हाय का बिजली की कड़क लन नो में न लगा, तुम्हारी कोई बात न मानेंगे। कोई इंसान यहां तक के नबी भी खुदा को नहीं देख सकता। आतुद्रे को हुल आबसारो वाहोवा युद्रे को आबसारा वाहोवल लतीफुल कबीर सूरह 6 आयत 1-3। तुम्हारी मादी आंखें इसका इदराक नहीं कर सकती, लेकिन वो हर एक को देख रहा है, इसलिए कि वो अल लतीफ अल खबीर है। एक तो इंसान खबर रखने वाला हो सकता है, उसकी खबर रसानी के जराए महसूस होते हैं। लतीफ वो है जो खुद भी गैर महसूस हो और उसके जराए भी गैर महसूस हों। खुदा इंसान को इस बात का मुकल्लफ नहीं ठहराता कि वो उसकी गुनाह हकीकत मालूम करे कि खुदा कैसा है, किस तरह का है। वो तो सिर्फ ये कहता है, उसने कायनात के अंदर कवानीन बनाए हुए हैं, इन कवानीन के नताइज से तुम देखो वो किस कदर मुहकम है और उनके पीछे फिर कितनी बड़ी कुव्वत होगी जो कवानीन को पाबंदियों के अंदर जकड़े हुए है। कुरान खुदा का तस्वर ये देता है, लेकिन महसूसात का कुवर इंसान उसको महसूस पैकरों में देखना चाहता है। खुदा को महसूस देखने की ख्वाहिश ही ने उनसे बछड़ा बनवाया ताकि खुदा की प्रस्तुति कर सकें। इसी प्रस्तुति को छुड़ाने के लिए तो उनको फिरौन की गुलामी से निकाल कर लाया गया था। कुरान ने कहा कि आम इंसान तो एक तरफ नबी भी नहीं देख सकता। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में कहा, रब्बे अरनी अंदुर अलैका काला अंतरानी, सूरह 7 आयत नंबर 143। ऐ खुदा बेहजाबाना मेरे सामने आइए, तो कहा, नहीं तो अपनी आंखों से मुझे नहीं देख सकता, क्योंकि महसूस आंखों से तो महसूस शय को ही देखा जा सकता है। बनी इसराइल ने कहा कि हम उस वक्त तक तेरी बात नहीं मानेंगे जब तक हम खुदा को अपनी आंखों से न देख लें। कुरान ने उसे कुफ्र कहा है। बिजली की चमक देखी तो बनी इसराइल वाले बेहोश हो गए। रूहानियत के दावेदार अहले तसव्वुफ कहते हैं कि वो हर रात खुदा की महफिल में बैठते हैं, बातें होती हैं, तकाजे होते हैं। ये भी कहते हैं कि हम रात में जाएंगे और तुम्हारा ये काम करा के ले आएंगे। कुरान कहता है कि बड़े से बड़े मर्तबा का रसूल और नबी भी नहीं देख सकता, और ये उसकी महफिल के मतलब बयान करते हैं तो ऐसे नजर आते हैं कि उन्होंने रब को अपना लंगोटिया यार बनाया हुआ है। आयत नंबर 56। ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون। खुदा को बेनकाब देखने की ख्वाहिश दरअसल उनका ज़हनी और फिक्री जमूद था। फिर हमने तुम्हारी अक्लो फिक्र के जमूद को दूर करके तुम्हें फिर से उठा खड़ा किया, यानी हयात नौ अका की, ताकि कवानीन खुदावंदी के मुताबिक तुम्हारी मुजमिर सलाहियतें नफ्यो नुमा पाकर भरपूर और खुशगवार नतायज के हामिल बन सकें। कुरान करीम को अरबी मुबीन के मानी मुहावरा अरब और तशरीफ आयात ही की रूह से समझा जा सकता है। सुम्मा बासनाकुम मिन बाद मौतिकुम लअल्लकुम तशकुरून, सूरह 2 आयत 56। तफसीर में आपको यही मिलेगा कि वो सारे मर गए थे, मरने के बाद खुदा ने उनको फिर से जिंदा करके उठा दिया। हम करते ये हैं कि आयत का मफहूम इसी आयत ही से अख्ज करने की कोशिश करते हैं और पूछ जाते हैं कि कुरान अरबी मुबीन और मुहावरा अरब में नाजिल हुआ है। आयत का मफहूम मुतय्यन करने के लिए एक तो अरबी मुबीन के मानी मुहावरा अरब का मफहूम और फिर कुरान के दीगर मकामात को देखा जाता है कि दीगर मकामात पर यह लफ्ज किस अंदाज से इस्तेमाल हुआ है। आयत का मफहूम मुतय्यन करने के लिए दीगर मकामात को भी सामने ले आने को कुरान तशरीफ आयात कहता है, और यह तरीका हमें खुद कुरान ने बताया है। इन बातों को मद्देनजर रखा जाए तो फिर आयत का मफहूम मुतय्यन करने में गलती नहीं लगती। मौत के लफ्ज को हम उर्दू में भी मुहावरा के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, मसलन तुझे क्या मौत पड़ गई थी कि इतनी देर में वापस आया है। इसी तरह मौत के लफ्ज को अरब भी इस्तेमाल करते थे, मसलन मौत के एक मानी तो किसी की तबई मौत के होते हैं और दूसरे मानी मजाजी यानी मुहावरा या अर्ब की रूप से मानी होते हैं, मसलन किसी चीज की हरकत बंद हो जाए, इस पर जमूदकारी हो जाए तो कहा जाता है मातातिर रीढ़, हवा रुक गई, थाकन हो गई।
नंबर दो, किसी चीज में कुव्वत हरारत न रहे तो कहा जाता है मादत नार, आग बुझ गई। नंबर तीन, किसी चीज में जोश हो बलबला न रहे तो कहा जाता है मादत कौम, शराब में तेजी तुंदी न रही। कुरान में मौत का लफ्ज जोफ, नातवानी, जिल्लत व मसकनत, इज्महलाल और शिकस्त खुर्द की कुव्वत नबू के बाकी न रहने या अकलो शऊर के मअतल या मबूत हो जाने के लिए भी कई जगह आया है। सूरह 2 आयत 243। इस आयत में शिकस्त खुर्दा ज़हनियत को मौत और दोबारा हिम्मत और हौसला अता हो जाने को हयात कहकर पुकारा गया है। नीज बंजर जमीन को मुर्दा और इसमें पैदावारी सलाहियत आ जाए तो उसे हयात ताज़ा कहा गया है। देखिए आयात सूरह 2 आयत 164, सूरह 6 आयत 122, सूरह 36 आयत 70, सूरह 27 आयत 80। यहां तक के जंग की तरफ बुलाने को भी जिंदगी की तरफ बुलाना कहा गया है। सूरह 8 आयत नंबर 24। लफ्ज बास का मफहूम, बास के बुनियादी मानी जो चीज आजादाना नकलो हरकत की राह निहायत हो उसे राह से हटा देना, मुख्तलिफ रुकावटों को दूर करके किसी की हरकत को जारी कर देना। संगे राह को रास्ते से हटाने के मानी में बास का लफ्ज आता है। इस एतबार से किसी को उठा खड़ा कर देने के भी इसके मानी होते हैं। मसलन बासते अंबिया का यही मफहूम है, बासे बादल मौत के मानी है मौत के बाद जिंदगी अदा कर देना। रुकावट के मफहूम में देखिए सूरह 17 आयत 89। सुम्मा बासनाकुम मिन बादे मौतिकुम, सूरह 2 आयत 56 के मानी हो जाएंगे, फिर तुम्हारी हरारत मान पड़ गई, तुम्हारी जो हरकत थी उसमें सुकून आ गया, तुम्हारी ये कैफियत पैदा हो गई, हमने इन रुकावटों को दूर कर दिया और तुम्हें फिर से चलने के काबिल बना दिया। क्यों बना दिया? कहा लअल्लकुम तशकुरून, सूरह 2 आयत 56, ताकि तुम्हारी मेहनतें भरपूर नतायज पैदा करें। तशकुरून का लफ्ज जाहिर कर रहा है कि उन्हें तबई मौत नहीं आई थी बल्कि उनकी सलाहियतों के जमूद को दूर किया गया था। आयत नंबर 57। وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ سَهْرَائِي زِندگی میں ہم نے तुम्हारे सर पर बादलों के साए कर दिए, खाने के लिए पाकीजा मनोसलवा जैसे लजीज गजा बिला मजदूम मुआवजा और वाफिर मकदार में अदा की, लेकिन तुम कवानीने खुदाबंदी के इतबा पर कायम न रहे। इससे हमारा कुछ नुकसान ना हुआ बल्कि तुम अपनी अपनी जात का नुकसान करते रहे। जल्लना, जल के बुनियादी मानी साया के होते हैं, साया से राहत व आसाइश हासिल होती है, इसलिए अरब राहत व आसाइश की हर शय को जल्ला से ताबीर करते थे, हत्ता के जन्नत को भी जल ही कहकर पुकारते थे। कुरान में जन्नत के सिलसिले में जल का लफ्ज कई जगह पर इस्तेमाल हुआ है। देखिए आयात सूरह 77 आयत नंबर 41, सूरह 36 आयत नंबर 56। लिहाजा इस आयत में जल्लना के लफ्ज में राहत व आसाइश का मफहूम भी शामिल है। अल गमाम के बुनियादी मानी किसी चीज को ढांप लेने के हैं, क्योंकि बादल सूरज को ढांप लेता है, इसलिए अरब इस लफ्ज को बादलों के मानी में भी इस्तेमाल करते थे। अल मन्ना वस्फलवा के साथ अंजल्ला आया है, इस लफ्ज के बुनियादी मानी बुलंदी से नीचे की तरफ आने के हैं, लेकिन मजाजी अंदाज में कवानीन खुदाबंदी के मुताबिक अतिया के लिए भी यह लफ्ज आम तौर पर इस्तेमाल होता है, इसलिए बारिश और जमीन की पैदावार के लिए भी यह लफ्ज अंजलना आया है। मसलन सूरह 57 आयत नंबर 25। मन एक किस्म की मीठी और लजीज बूंद को कहते हैं जो सहरा की झाड़ियों में जम जाती है। नीज मन्ना के मानी आसान के भी हैं, इसलिए मानी होंगे कि ये गजात में खुदा की तरफ से एहसान ही अता हुई थी। सलवा अबडेर की किस्म का परिंदा होता है जो उसके बुनियादी मानी है, वो शय जो किसी के लिए बजाय तसल्ली हो।
मन्नो सलवा में तबई गजा के साथ मानवी किनायात भी शामिल हैं। रिज़्क के तय्यब के बुनियादी मानी हैं हर वो चीज़ जो तबई तौर पर इंसान के लिए पसंदीदा, खुशगवार, खुश जायका और ममदे सेहत हो और इंसानी जात के लिए भी नशोनुमा पालीदगी का मौजूद हो। हलाल चीज़ों के खाने से ये मुराद नहीं है कि सबको खाना है। लफ्ज तय्यब ने बता दिया कि इंसान हलाल चीज़ों में से वो चीज़ें खाए जो उसे मरगूब हों, जो मुफीद हों। हलाल और तय्यब के लिए एक शर्त यह भी है कि कोई शख्स अपने लिए उस शय को महफूज करके ना दबा बैठे, वो तमाम जरूरतमंदों के लिए यकसां तौर पर खुला हुआ हो, सब हाजतमंद उसमें शरीक हों। मनोसलवा का वो मफहूम जो कुरान हकीम अपने हम तय्यन करता है, लअल्लकुम तशकुरून सूरह दुआ आयत 56 के लिए दो चीजों की जरूरत है। सबसे पहली जरूरत तबई सामान हयात की है और दूसरी चीज रहनुमाई है। तबई सामान हयात के लिए कहा, वा ज़ल्लना अलैकुमुल गमामा वा अनज़लना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा सूरह दुआ आयत 57। इस इलाके में जहाँ चट्टाने थी, जमीन बंजर थी, वहां बारिश बरसाने वाले बादल आए, उससे जमीनों की सैराबी और पीने के पानी का इंतजाम हुआ। मन कहते थे कि रात को शबनम की तरह चीज बरसती थी जो झाड़ियों पर बूंद की तरह जम जाती थी, वो बड़ी मीठी होती थी। हमारे यहाँ उसको तरंजबीन या शीरे फश्त कहते हैं। हम तो शायद उसे पसंद न करें, लेकिन उनसे पूछिए जिन्हें कभी सालन भी नसीब नहीं होता, जिन्हें कभी मीठा फल नसीब नहीं होता। मन्ना आज भी इन इलाकों में मिलता है, अल्लामा परवेज ने मिस्र के सफीर से मंगवाकर और खाकर देखा था। ये बात नहीं है कि ये इंतजाम सिर्फ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और उसकी कौम के लिए किया गया था। ये इलाका ही ऐसा था जहाँ ये कुछ मिलता था और आज भी मिलता है। सलवा खाने के लिए जंगली बटेर की किस्म के परिंदे थे। मनो सलवा के ये तो मानी हैं जो महसूस तौर पर हमारे सामने आते हैं, लेकिन जो चीज किसी को बिला वस्तु मुआवजा मिले उसको भी कुरान मन कहता है। मन ही से हमारे यहाँ लफ्ज ममनून है, खुदा को अलमनान कहते हैं। ये भी उसी लफ्ज मन से है। कहा कि वहां तुम्हारे लिए ये कैफियत पैदा की कि बारिश से पीने के पानी का इंतजाम हो गया और खाने के लिए मनोसलवा का इंतजाम यानी मादी जरूरतों को पूरा कर दिया। सलवा उसे भी कहते हैं जिससे तस्कीन हासिल हो। इसी लफ्ज से हमारे यहाँ लफ्ज तसल्ली है। दूसरी जरूरत है रहनुमाई की, तो उस मकसद के लिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दरमियान में मौजूद थे। कुरान कहता है कि हमने तो ऐ बनी इसराइल तुम पर कोई ज्यादती नहीं की, ये तुम ही थे जो अपने आप पर ज्यादती कर रहे थे। बनी इसराइल अपने आप पर ज्यादती क्या कर रहे थे, उसके लिए अगली आयत मुलाहिजा फरमाए, आयत नंबर 58। وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ اور یاد کرو جب ہم نے کہا داخل ہو جاؤ اس بستی अर्ज़े फलस्तीन में, काबज होने के बाद मिस्र जन्नत आदम, खाओ उसमें से ज़ाती मुल्कियत में लिए बगैर, मुश्तरका तौर पर जहाँ से चाहो फरागत के साथ, और उस बस्ती के दरवाजे में अकड़ने की बजाय कवानी ने खुदाबंदी के सामने सर झुकाते हुए दाखिल होना, और जो कोताहियाँ तुमसे हो चुकी हैं उनसे हफाजत तलब करना। अगर तुम यूं गामजन रहे तो हम तुम्हारी लग्जशों के मुजर असरात को तुमसे दूर कर देंगे, और अगर हुसन काराना अंदाज में तुम जिंदगी बसर करते रहे तो हम तुम्हारे लिए इन फतूहात राहत आसाइश को मजीद आगे बढ़ाएंगे। करिया सूरह दुआ 58, बस्ती यानी अर्ज़े फलस्तीन सूरह 5 आयत नंबर 21, सुजदन सूरह 2 आयत 58। सजदा के मानी है तकबर की बजाय कवानी ने खुदाबंदी के आगे झुकना होता है। मगफिरत सूरह 2 आयत 58, गफर कहते हैं किसी को ऐसी चीज पहना देना जिससे वो नुकसानदेह चीजों से महफूज रहे। अल मगफर जरा को कहते हैं बीमारी के जरासीम से महफूज रखने के लिए इंसान को कुदरत की तरफ से योग। कुव्वत मुदाफियत के अतिया को मगफरत कहते हैं, बीमारी आने ना पाए इस एहतियात को हिफाजती मगफिरत। प्रिवेंटिव अमेयर
कहते हैं और बीमारी लग जाने के बाद के इलाज को मुआलजाती मगफिरत वरेटिव मैयत कहते हैं। इन सबको फासदी तदाबीर कहा जाएगा। ये तबई मगफिरत है। ऐसी तदाबीर को इख्तियार करने वाले को अस्तगफार करने वाला कहा जाएगा। बिल्कुल इसी तरह इंसानी जात को हलाकत से बचाने के लिए हिफाजती तदाबीर की जरूरत है और यह है कवानीन खुदाबंदी का हिसार। इस हिसार में रहते हुए जात हफाजती मगफरत में रहेगी। अगर जात को नुकसान पहुंच चुका है और नुकसान का अजाला भी करना चाहते हैं तो गलत रवज से वापस लौटना होगा। वापस लौटने को तौबा कहते हैं। सही रास्ते पर चलने से मुआलजाती मगफरत मिलती चली जाएगी। अस्तगफार तबई और जात की हिफाजत के लिए जिद्दोजहद करने को कहते हैं। मोहसिनीन हुसन की तारीफ यह है कि छह सही सही तवाजन व तनासब लिए हुए हो, यानी हुसन नाम ही सही तनासब तवाजन का है। सिफात खुदाबंदी तवाजन व तनासब के कमाल पर हैं, इसलिए उनको अल असमाल हुसना कहा गया है। सूरह 59 आयत नंबर 24। कुरान खुद अहसनुल हदीस है। सूरह 39 आयत नंबर 23। दुनियावी और उखरवी जिंदगी में तबाही से बचने का एक ही तरीका है और वो है कि तुम ज्यादा से ज्यादा तामीरी कवानीन खुदाबंदी के मुताबिक नेक काम करो, क्योंकि सैयाद को हसनात भी दूर कर सकती हैं। तुम्हारे हसनात का वजन तुम्हारी नेकी के पलड़े को झुका देगा। नेकी के पलड़े को झुके होने को खुदा की मगफरत कहा जाता है। या अल्लाह गुनाह बख्श दे कहने से गुनाह नहीं बख्शे जाते। गुनाहों को धोने के लिए तो ज्यादा से ज्यादा हसनात पर मबनी कामों की जरूरत है, ताकि नेकी का पलड़ा झुक कर गुनाहों को गैर मुसर कर दे। किस्सा आदम में जिस जन्नत का जिक्र हुआ है वो इसी जमीन पर वाक़ थी। आदम की जन्नत की खूसियत बताई। वाकुला मिनहा रगदन फैसो शेतोमा सूरह 2 आयत 35। और खाओ उस जन्नत में जहां से दिल चाहे शेर होकर। यही अल्फाज हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से में आए हैं। वाइस्कुल नदखुलू हाज़िहिल क़रियता फ़क़ुलू मिनहा हैथु शिअतुम रगदन सूरह 2 आयत 58। बस दाखिल हो जाओ उस बस्ती अर्ज़े फ़लस्तीन में, काबज़ होने के बाद मिसले जन्नत आदम खाओ उसमें से ज़ाती मलकियत में लिए बगैर, मुश्तरका तौर पर जहाँ से चाहो फरागत के साथ। महकूमी में जन्नत नहीं मिल सकती। फातह की हैसियत में कवानीन खुदाबंदी की अदात करने से इसी दुनिया में जन्नत बन जाती है। फातह राउनत में मुबतला हो जाता है, इसलिए कहा बदखुलुल बाबा सुज्जदन। फातह की हैसियत से झुकते हुए दाखिल हो, सरकशी के साथ दाखिल मत हो। इस अंदाज से फातह दाखिल हो तो वो तकरीब पर नहीं उतरता। पहले ही बता दिया कि तुम्हारे अंदर जज्बा चक्कर होना चाहिए। हित्तातुन का मफहूम, हित्तातुन का अमूमी तर्जमा तो यही किया जाता है कि तुम खुदा से मुआफी मांगो। ये लोग सहराओं में मारे मारे फिर रहे थे, सुबह कहीं तो शाम कहीं, बसने को घर नहीं और न कोई सुकून का सामान। इतना तो उनके मानी होते हैं लग्जशों की माफी मांगना, मंजिल पर पहुंचकर सवारियों से सामान्य सफर उतार देना, यानी सफर खत्म हो गया, यानी बस्ती में दाखिल हो और हजर की जिंदगी बसर कर लो, और दाखिल होते हुए कहो कि अब हमारे दिन रात के सफर खत्म हो गए, अब यहाँ सुकून से बसेंगे। नगफिर लकुम खताया सूरह 2 आयत 58। और सफर की जिंदगी में जो कोताहियां तुमसे हो चुकी हैं उनसे हफाजत तलब करना। कवानीन खुदाबंदी के सामने अदात के लिए झुकने से गलतियों के मुजर असरात की तलाफी हो जाती है। खैरात वगैरह तो खारिज से मिल सकती है, लेकिन सेहत बाहर से नहीं मिलती, यानी बख्शीश में सेहत नहीं मिल सकती। सेहत की नमूद तो अंदर से होती है। जिन चीज़ों का ताल्लुक इंसानी जात से है वो बख्शीश में नहीं मिल सकती। ये तो इंसान आबाले हसना पर मबनी कुछ काम करेंगे तब मिलेगी। बनी इसराइल से कहा कि वा सनाजीदुल मोहसिनीन सूरह 2 आयत 58। अगर हुस्न काराना अंदाज में तुम जिंदगी बसर करते रहे तो हम तुम्हारे लिए इन फतूहात राहत व आसाइश को मजीद आगे बढ़ाएंगे। लेकिन उन्होंने हदायात के मुताबिक न किया, उसके लिए अगली आयत मुलाहिजा फरमाएं। आयत नंबर 59। فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون
और बनी इसराइल में से जिन लोगों ने हमारे तजवीज़ करदा प्रोग्राम के मुताबिक ज़िंदगी बसर न करना चाही, उन्होंने हमारे तजवीज़ करदा प्रोग्राम की बजाय एक दूसरी बात राह इख्तियार की। बस जिन लोगों ने बात को बदला, खुदा के समावी कानून मकाफात के मुताबिक उनमें कमजोरी आती चली गई और बुजदगी से उनकी टांगें बुदरा लड़खड़ाने लगी। यह इसलिए हुआ कि वह तजवीज़ करदा प्रोग्राम से बाहर निकल गए थे। बनी इसराइल के कौल को तब्दील करने का मफहूम फबदल्लज़ीना ज़लमू कौलन गैरल्लज़ी क़ीला लहुम सूरह 2 आयत 59 तफ़सीर में आपको मिलेगा कि खुदा ने कहा था कि हित्तातुन कहना, लेकिन वो हित्तातुन कहने लगे तो एक लफ्ज़ की तब्दीली से इन पर आज़ाब नाजिल हो गया और वो कौम तबाह कर दी गई। कि एक लफ्ज़ कहने के लिए कहा गया था, वो क्यों नहीं कहा गया? सोचने की बात यह है कि इतनी बड़ी कौम, इतनी बड़ी मुहिम, तो क्या ये ऐसा जुर्म है जिसकी वजह से ममलकत भी तबाह हो जाए और इस कौम के ऊपर ज़िल्लत व मसकनत छा जाए? सूरह 2 आयत 61 ऐसा तो खुदा नहीं किया करता। अल्फाज को सही अदा न करने को ज्यादा से ज्यादा जहालत ही कहा जा सकता है, लेकिन उसका असर तबाही और बर्बादी नहीं हो सकता। कुरान मुहावरा अरब में नाजिल हुआ है, ये तो हम लोग मुहावरातन रोज कहते हैं कि यहाँ बात बनती नजर नहीं आती या बात बनते बनते बिगड़ गई। इन दोनों मुहावरों से मुराद है अमली प्रोग्राम, उस फिक्र से कि उन्होंने हमारी बात को बदल दिया है। मुराद ये है कि हमारे तजवीज करदा प्रोग्राम को बदल दिया, ऐसा करना जुल्म था, फस्क था। बात दरअसल ये थी कि जब तुम फलस्तीन की बस्ती को फतेह कर लो और बस्ती के अंदर दाखिल होने लगो तो कवानी में खुदाबंदी के आदात करने के लिए झुकते हुए दाखिल हो और फिर खाओ उसमें से जाती मलकियत में लिए बगैर, मुश्तरका तौर पर जहां से चाहो फरागत के साथ, और जो कोताहियां दौरान सफर तुमसे हो चुकी हैं उनसे हासिल तलब करना। सूरह 2 आयत 58 सूरह मायदा में है। يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. سورة 5 آية نمبر 21 اے میری قوم، یہ ارض مقدس تمہارے نام لکھ دی گئی ہے، اٹھو اور اس کا قبضہ لے لو، دیکھنا دشمن کے مقابلے میں پیٹھ دکھا کر نہ بھاگ جانا، اگر تم نے ایسا کیا تو بہت نقصان اٹھاؤ گے۔ بات یہ تھی کہ اٹھو، بڑھو، رکو نہیں और डरो नहीं, क्योंकि ये जमीन तुम्हारे नाम लिख दी गई है। बात को यूं बदला गया कि قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون। सूरह 5 आयत 22 कहा ऐ मूसा, वहां फलस्तीन में तो बड़े जाबर लोग आबाद हैं, हम वहां दाखिल नहीं होंगे जब तक वो वहां से निकल ना जाए, जब वो निकल जाएंगे तब हम वहां दाखिल होंगे। सूरह मायदा की अगली आयत है قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهما ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين। सूरह 5 आयत नंबर 23 दो अशख़ास हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत हारून अलैहिस्सलाम जिन पर अल्लाह ने अपना फजल दिया और जो उनके साथ थे ने कहा ओ कम वक्तो तुम इन पर चढ़ाई करके शहर के दरवाजे में दाखिल हो जाओ, जब तुम दाखिल हो गए तो तुम ही गालिब आओगे और अल्लाह के वादे पर भरोसा करो अगर तुम मोमिन हो। सूरह मायदा की अगली आयत है قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما دموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون। सूरह 5 आयत नंबर 24 उन्होंने कहा ऐ मूसा, हम उसमें हरगिज दाखिल नहीं होंगे जब तक वो लोग उसमें मौजूद हैं, तो तुम और तुम्हारा रब या तुम और तुम्हारा बड़ा भाई जाके लड़ो, हम तो यहाँ बैठे हुए हैं, यानी जब तुम फतेह कर लोगे तो हम दाखिल हो जाएंगे। अरबी में रब बड़े भाई को भी कहते हैं। कौम बनी इसराइल की सरकशी और बुजदली पर खुदा ने सूरह मायदा में कहा काला फइन्नहा मुहर्रमतुन अलैहिम अरबईना सनतन यतीहूना फिल अर्द। सूरह 5 आयत नंबर 26 फरमाया तो ये सरजमीन इन पर 40 साल के लिए हराम ठहरी, ये जमीन में भटकते फिरेंगे। प्रोग्राम फलस्तीन की सरजमीन को फतेह करने का खुदा ने दिया कि फतेह के बाद रौनक के साथ शहर में दाखिल ना होना, अपने आप को कवानी ने खुदाबंदी के सामने झुकाते हुए दाखिल होना। लेकिन कौम बनी इसराइल ने तजवीज करदा प्रोग्राम पर अमल करने की बजाय बात को यूं बदल दिया कि जब तक वहां के काबिज लोग निकल नहीं जाते
हम दाखिल नहीं होंगे। अब हमें समझ आ गया कि बात इत्तातुन की बजाय इत्तातुन कहने की नहीं थी, बल्कि यह नतीजा था बिमा कानू यफसुकून, वो प्रोग्राम खुदाबंदी के कालब में नहीं रहे, उसके बाहर निकल गए थे। बेजन का मफहूम, जानवरों में ऐसी बीमारी हो जाती है जिसमें ऊंट या किसी भी जानवर की टांगें कमजोरी से लड़खड़ाने लगती हैं और वो दो तीन झटकों में बमुश्किल उठ सकता है, यानी जोफो नातवानी। रिज्म मिनत समाए सूरत व आयत 59, आसमान से आई हुई कमजोरी यानी कवानी ने खुदाबंदी की खिलाफवर्जी की वजह से आई हुई कमजोरी, जोफ नातवानी सूरत 34 आयत नंबर 5। आयत नंबर 60, وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَّشْرَبَهُمْ كُلُوا وَاشْرَبُوا مِن رِّزْقِ اللَّهِ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ। और याद करो जब मूसा ने हमसे अपनी कौम के लिए पानी मांगा तो हमने कहा कि अपनी जमायत को लेकर निशानदेही करता चट्टानों की तरफ जाओ, ऊपर से मिट्टी हटाओ तो इन चट्टानों से 12 चश्मे फूट निकले। मूसा ने उनको कबाइल में तकसीम कर दिया और कहा कि खुदा के रिज़्क को जमीन में बाहमी फसाद का मौजब ना बनाओ, यानी रिज़्क को सिर्फ अपने लिए मखसूस न कर लो, सबके लिए खुला रखो। असा के बुनियादी मानी इज्तमाइयत और जामाइयत के अलावा किसी चीज को गिरफ्त में लेने के भी हैं। कुरान समझने के लिए जरूरी है कि मुहावरा अर्ब आपके सामने हो और फिर कुरान का तशरीफ आयात का अंदाज भी आपके सामने हो कि कुरान ने इस लफ्ज को मुख्तलिफ मकामात में किन किन मानी में इस्तेमाल किया है। ये दो चीजें हैं जिनसे कुरान समझ में आता है। असा को पंजाबी में आसा या लाठी कहते हैं। पंजाबी मफहूम जहन में हो तो बात समझ में नहीं आती। अरबी में असा का मादा ऐन स्वाद वाव है। ताजुल उरूस और अल मुफरदात की गरीबन कुरान के मुताबिक असा के असली और बुनियादी मानी इज्तमा और एतलाफ के हैं। लाठी को असा इसलिए कहते हैं कि उसे पकड़ने के लिए उंगलियों को इकट्ठा करना पड़ता है। असातुल कौम के मानी है मैंने कौम को जमा कर लिया। अल असा जमात को कहते हैं। शक्ल असा के मानी है जमायत या कौम में इफ्तराक पैदा हो गया। अल कल मुसाफिर असा के मानी है मुसाफिर ने अपनी लाठी डाल दी, यानी यह मुहावरा है कि मुसाफिर मंजिल पर पहुंचकर ठहर गया और पड़ाव डाला। अहमद बिन अलल बा बेती तमिश्की की किताब लताइफुल लुगत में अल असा के मानी अल वबील यानी सख्त और ग्रां के लिखे हुए हैं। मुहावरा अरब में असा जमात को कहते हैं, असाल मुस्लिमीन मुसलमानों की जमात को कहते हैं। मजीद वजाहत के लिए अल्लामा परवेज साहब की किताब लुगातुल कुरान मुलाहिजा फरमाएं। हम उर्दू में भी बेटे को असाए पीरी कहते हैं। ये लुगवी मानी नहीं बल्कि मजाजी मानी है। बेटे को असा कहने से वो लकड़ी की लाठी नहीं बन जाता। असा के बुनियादी मानी है इज्तमाइयत जामाइयत इकट्ठा होना, गिरफ्त में लेना, किसी चीज को इकट्ठा करके गिरफ्त में लेना, क्योंकि उंगलियों को इकट्ठा करके लाठी को पकड़ा जाता है। इस एतबार से लाठी को मजाजी तौर पर असा कहने लग गए। बुनियादी तौर पर अरबी में असा को लाठी नहीं कहा जाता। असा के बुनियादी मानी नंबर एक इज्तमाइयत, नंबर दो गिरफ्त और नंबर तीन कुव्वत के हैं। लाठी को थामने के लिए ये तीनों चीजें यकजा हो जाती हैं। मुंतशर उंगलियों को इकट्ठा करके कुव्वत के साथ गिरफ्त में लिया जाता है तो उसलिए लाठी को असा कहा जाने लगा, हालांकि उसके बुनियादी मानी इज्तमाइयत कुव्वत और गिरफ्त के हैं। पकड़ने के लिए मुंतशर उंगलियों को इकट्ठा करने से असा के मानी इज्तमाइयत आ गए, गिरफ्त में लिया तो उसके मानी दूसरे आ गए कि किसी शय को इज्तमाइयत के बाद गिरफ्त में लिया और कुव्वत के साथ पकड़ा तो तीसरे मानी आ गए कि उसके अंदर कुव्वत भी है। उससे अगले मानी है वो चीज जिस पर जिंदगी में सहारा किया जाए, जो जिंदगी में सहारे का मौजब बने। सहारे का मौजब क्योंकि लाठी और लकड़ी बनती थी इसलिए उन्होंने लाठी को असा कहना शुरू किया, जबकि उसके बुनियादी मानी ये नहीं है। अरबी मुबीन में असा लफ्ज और के जो मुशक्कात हैं वो इतनी तादाद में हैं जिनके मानी इज्तमाई जमायत निज़ाम कुव्वत गिरफ्त सहारा जाब्ता और जब्त के हैं।
हैरत तो हमें उस वक्त हुई जब हमारे सामने ऐसी अहादीस आईं जिनमें ये लफ्ज इन मानी में इस्तेमाल हुआ है। फकुल नजर प्यासाकल हजरा का मफहूम यानी मारना के अरबी मानी बहुत से हैं। जराबा फिल अर्ज या जराबल अर्ज के मानी है तलाश रिज्क में जमीन में चलना। जराबत पैर अरब उस वक्त बोलते हैं जब परिंदे अपने अपने आशियानों के तलाश रिज्क में उड़कर जाते हैं। जरब के मानी होते हैं चलने के, रवाना होने के, खासतौर पर रिज्क की तलाश में जो चलना होता है उसके लिए ये लफ्ज बोला जाता है। कुरान करीम में कई मकामात पर जरब फिल अर्ज आया है कि चलो फिर जमीन के अंदर। बनी इसराइल को पानी की कमी वाकई हुई तो कहा फकुल नाजर प्यासा कल हजरा, सूरह 2 आयत नंबर 60। हमने कहा अपनी जमायत को लेकर उस चश्मे की तरफ जाओ जो पथरीला है, जहां चट्टाने हैं चश्मे पहाड़ी इलाके से निकलते हैं। चट्टानों पर से मिट्टी हटाई तो 12 चश्मे फूट निकले। कुरान सारी तफसील तो नहीं देता, हो सकता है कि खुदाई भी करना पड़ी हो। सिर्फ यह कहा कि मैदान में पानी की तंगी आ गई थी तो कहा पहाड़ी इलाके की तरफ जाओ, बहरहाल चश्मे मिल गए। अभी बनी इसराइल के दिलों में इस्लामी तालीम रची बसी नहीं थी, तो फिरके होंगे, ग्रुप होंगे, सब मिलकर सब चश्मों से पानी पीना ना चाहते होंगे, तो एक एक चश्मा 12 ग्रुपों में तकसीम कर दिया। ये आसमानी तालीम के खिलाफ है कि हर पार्टी एक चश्मा संभाल कर बैठ जाए। इसलिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने साथ ही कह दिया कि कुलू अशरबू मिन रिज़्किल्लाहि वला तअसौ फिल अर्ज़ मुफ़सिदीन, सूरह 2 आयत नंबर 60। अल्लाह का रिज्क है, खाओ पियो, लेकिन जमीन में ना हमवारियां पैदा न करो। यानी चाहिए तो था कि तुम सब मिलकर सब चश्मों से पानी पीते, अब मैंने तकसीम कर दिए हैं तो किसी के चश्मे पर कब्जा मत करो, इससे जमीन में फसाद फैलता है। इस आयत में रिज़्क़ल्लाह आया है जिस शय के साथ खुदा का नाम मंसूब हो जाए वो किसी की जाती मलकियत नहीं हो सकती, उनको जाती मलकियत में लेना शिर्क है। अंदादम मिन दूनिल्लाह है, मसलन काबतुल्लाह, बैतुल्लाह, अर्जुल्लाह, नाकतुल्लाह, रिज़्क़ुल्लाह, दीनुल्लाह वगैरह वगैरह।